क्या आपने कभी सोचा है कि हमें हिकअप्स यानी हिचकियाँ क्यों आती हैं? आपने तो यही सुना होगा कि जब हमें कोई याद करता है तो हमें हिचकी आती है, लेकिन ऐसा नहीं है। दरअसल हमारे लंग्स के नीचे और पेट के ऊपर एक डायफ्राम नाम की मसल होती है और जब हम सांस लेते हैं तो ये डायफ्राम ऊपर नीचे होता है ताकि लंग्स को हवा भरने की जगह मिल सके। लेकिन जब कभी हम तेजी से खाना खाते हैं तो हमारा स्टमक फूल जाता है और इसके फूलने की वजह से डायफ्राम को पंप करने की हवा ही नहीं मिल पाती है, तो हमारा डायफ्राम कुछ अजीब बिहेव करने लगता है, जिससे लंग्स भी अच्छे से काम करना बंद कर देते हैं और गले में मौजूद ये मसल ठीक से काम नहीं करती है, तो हमें हिचकी आना शुरू हो जाती है।